अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हैं दोस्तों। आज आपके लिए हमने आपके शौक़ और ज़ौक़ के लिए सेलेक्ट किया है अपना लाखा लाखा ब्रीड जी। ये उस्ताद अकमल ख़ान ब्लड लाइन की प्योर लाखा ब्रीड से है। और पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि इस कबूतर की जो माँ थी, मादी यानी कि इसकी जो माँ थी लाखी, उस्ताद अकमल ख़ान ने हमें 2009 में खुद मियाँ वाली आए थे हमारे पास, उन्होंने गिफ्ट किया था। तो ये उसी कबूतरी का पट्ठा है दोस्तों। और इस कबूतर से हमने माशाल्लाह बहुत अच्छे कबूतर बनाए हैं, लाखे हमारे पास मौजूद हैं। और आज आपको एक अरसा के बाद आपको प्योर लाखा कबूतर जो है वो देखने को मिलेगा। मैं इसकी आपको आँख का भी शौक़ करवाता हूँ, पर का भी। बाकी इसकी जो मुकम्मल जो वीडियो है वो आपको हमारा जो मियाँ वाली पिजन क्लब यूट्यूब चैनल है तो उससे जो है ना जी, वहाँ से आपको दस्तयाब होगी। तो ये आपको पहले इसके हमारे टिक टाक के दोस्तों के लिए ये इसकी आँख जी क्लियर है, आप इसकी आँख देखें जी दोस्तों। काफ़ी एजिड कबूतर है दोस्तों ये, तो इसीलिए। और माशाल्लाह बुत भी डाल रहा है इस वक्त भी हमारे पास ये। और ये इसका पर है, ये देखें, ये इसका दूसरा पर पल्ला, ये आप देख रहे हैं फुल। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इंशाल्लाह इसकी जो मुकम्मल वीडियो है वो आपको हमारा जो मियाँ वाली यूट्यूब चैनल है उस पर आपको दस्तयाब होगी इस कबूतर की वीडियो। तो ये जी कबूतर हमारा लाखा ब्रीड दोस्तों। इस लाखा ब्रीड की जो सबसे बड़ी खुसूसियत कि इस कबूतर का पर क्रास जिस ब्रीड में भी हमने दिया है, चाहे वो उस्ताद अकमल ख़ान वाली ब्लड लाइन अनमोल है, चाहे वो फ़िरोज़पुरी हैं, पिपला वाले फ़िरोज़पुरी हैं, चाहे हमारे घर के जो अली वाले कबूतर हैं, काले पल्लों वाले जो कबूतर हैं, जिसमें भी इसको कबूतर को हमने डाला है तो उन कबूतरों में जनाब इसका रिज़ल्ट 100% रहा है दोस्तों। तो ये आपके सामने ये आप देख सकते हैं कि इसका कलर बिल्कुल, कलर आपको दिखा देता हूँ। ये आपको बड़ी बारीक बीनी के साथ आपको कलर दिखाते हैं। तो ये जी लाखा, और ये इसकी जो दुम है जिससे हम इसको लाखा कहते हैं, कि ये आप देख सकते हैं। ये जी लाखा जी। आप दोस्तों मैंने इस कबूतर को अब जो नई ब्रीड बनाई है उस्ताद बाऊ हसन वाली जो ब्रीड है 79 वाली, उसमें जो हमने इसको लाल मोतियों वाले जो उनके कबूतर हैं उनमें मैंने डालकर जो ब्रीड बनाई है। इंशाल्लाह ताला मैं आपको अगर नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें इसके जो पट्ठे और पट्ठियाँ जो बनाई हैं हमने उनका भी मैं शौक़ करवाऊँगा। और जो प्योर हैं हमारे पास खालिस हैं वो भी आपको दिखाएंगे। तो ये जी लाखा कबूतर। और अब मैं आपको इसका मुकम्मल ये आप देखेंगे कि ये इसका जो पर है, पर और कुंदा, बूढ़ा कबूतर है दोस्तों। ये कम से कम इसकी उम्र मेरे ख़्याल में 2009 में हमारे पास थी, ये 2010 या उस आगाज़ या एंड में निकला हुआ कबूतर है। तो ये कम से कम 16-17 साल इसकी उम्र है तकरीबन इस कबूतर की। ये इसका पर आप देखें, और इसका ये दूसरा पर देखें, इसमें ये काला पर ला रहा है दोस्तों। और कुरीज़ में है मेरा ये कबूतर। और इसकी बगल आप देखें दोस्तों, ये आप बगल जो है मैं आपको दिखा सकता हूँ कि आप इसकी ये बगल देख सकते हैं कि कितनी बड़ी बगल का कबूतर है। और पर कुंदा आपने देखा इसका। और इसका ये पंजा भी आपको दिखा देते हैं। ये इसका पंजा है, और नली भरा भी है जी, नली बंद जिसे कहते हैं, ये नली बंद भी है कबूतर। ये जी, और ये कबूतर एक दफ़ा फिर हम मियाँ वाली यूट्यूब चैनल के जो दोस्त हैं उनके लिए आँख जो है ना, मैं इसकी थोड़ी सी आपको दिखाना चाहता हूँ कि लाखे की जो आँख है, असल जो लाखे कबूतर की दोस्तों। ये लाखा जो कबूतर है मेरा, आप इसकी चोंच, आँख, इसकी गर्दन का कलर, इसके ऊपर जो छाप हैं, इसकी दुम, उससे आपको नज़र आएगा। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो लाखे कबूतर हैं ये हमारे जो पिंडी भटियाँ
पिंडी भट्टियाँ का जो भट्टी ख़ानदान है हमारा, तो उस्ताद आबिद भट्टी और जितने भी भट्टी हमारे हैं, तो इस वक्त हमारे जो बहुत बड़ा नाम है, मुर्गों के शौकीन है, मेरे नाम जहन में नहीं आ रहा, क्या नाम है उसका भट्टी का? नजफ़ जी, नजफ़ भट्टी। तो ये नजफ़ भट्टी जो हमारे असील मुर्ग के बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, ये उनके घर की, उनके जो आबाओ अजदाद हैं उनके घर की ब्रीड है, वहाँ से पिपला आई है और पिपला से उस्ताद अकमल ख़ान के थ्रू हमारे साथ पास आई है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको हमारा ये शो पसंद आया होगा। थैंक यू।